अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। सो गाइस, आज बहुत ही तेज़ बारिश लगी हुई है तो मैंने सोचा नेचुरल व्लॉग आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँ। आप देख सकते हैं गाइस, बहुत ही यार मज़ा आ रहा है ऊपर छत पे बारिश में। वाह गाइस, आपको अपना लॉन भी दिखा देता हूँ अभी कैसा लग रहा है लॉन। वाह माशाल्लाह गाइस, बहुत ही अच्छा लॉन हमारा लग रहा है। बारिश में तो मज़ा ही आ जाता है गाइस, छत पे आ जाए तो। वाओ गाइस, बहुत ही मज़ा आ रहा है। तो अभी मैं अभी आया हूँ ऊपर क्योंकि बहुत तेज़ बारिश लगी हुई है गाइस। नेचुरल व्लॉग बनाने का मज़ा ही कुछ हो रहा है, सच्ची बात है गाइस। और अहमद और हसनैन भी नीचे ही हैं, वो खेल रहे हैं बारिश में। और बहुत ही 3-4 दिन बाद बारिश आई है, बहुत तेज़ बारिश आई है, बहुत तेज़ बारिश आ रही है गाइस। लेकिन मज़ा गाइस बहुत आ रहा है, सच्ची बात बताऊँ। एक तो आपके साथ ज़रूर शेयर करता हूँ, एक तो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और दूसरी तरफ बारिश हो रही है। बहुत मज़ा आ रहा है गाइस, सच्ची बात है। आपको ये इधर का भी मॉल दिखा देते हैं कि ये फसल है इधर, लेकिन उगी नहीं है अभी क्योंकि बारिशों का इंतज़ार था। लेकिन बारिशें आ रही थी लेकिन फिर भी इन्होंने फसल नहीं उगाई, पता नहीं इसकी क्या वजह। और वो देख सकते हैं आसपास का माहौल, देखें आप गाइस। वो गाइस मेरे पीछे मस्जिद भी है, आप देख सकते हैं। ये गाइस वो मेरे पीछे मस्जिद भी है। और अभी मैं गीला हो रहा हूँ ज़्यादा ही, ये आप देख सकते हैं। और गाइस बहुत ही इंजॉय कर रहा हूँ। और गाइस आप देख सकते हैं जहाँ हमने कुर्बानी की थी, ये जगह भी हमारे नीचे ही है, ये आप देख सकते हैं दीवार। गाइस बहुत ही मज़ा आ रहा है, सच्ची बात है। ये गाइस बहुत ज़्यादा पानी इकट्ठा हो गया था।